हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से मैं आपके साथ डॉक्टर अंशु हेल्थ जर्नी शुरू करती हूँ। हिचकी हिचकी एक ऐसी अनकंफर्टेबल कंडीशन हो जाती है जिसमें पेशेंट बहुत ज़्यादा डिस्टर्ब हो जाता है, कंसंट्रेट नहीं कर पाता है कहीं भी। पेनफुल तो नहीं होती है लेकिन बहुत ज़्यादा डिस्टर्बिंग सिचुएशन हो जाती है। ये जो हमारी मसल ऑफ रेस्पिरेशन है डायफ्राम, उसकी इरिटेशन की वजह से हमको हिचकियाँ आती हैं। अगर आपको बहुत ज़्यादा हिचकियाँ आ रही हैं और आप डिस्टर्ब हो रहे हैं तो आप प्लीज़ पेन लें और नोट करें। मेडिसिन है कॉकुलस इंडिकस। इसको आप 200 में लेंगे और 3-3 गोली दिन में 4 टाइम लें और थोड़ा तला भुना कम खाएं, आपको आराम मिलेगा। और प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। थैंक यू।